अस्सलामुअलैकुम। आज ज़मीन बड़ी अच्छी लग रही है, बारिश भी बड़े मजे की हो रही है, साथ में हवा भी बड़ी है और ट्री इतना ग्रीन है कि आपको क्या बताऊं। और ये जो प्लांट्स हैं ये बड़े अच्छे लगे, बहुत मजा आया। मैं बारिश में नहाया हूँ। जो क्लाउड्स है वो इतने अच्छे हैं, उन्होंने आसमानों को घेर ही लिया और इतनी अच्छी अच्छी हवाएं चल रही है कि हमें करंट से बचने के लिए वायर्स के पास नहीं जाना चाहिए, ना बटन्स को हाथ लगाना चाहिए। ये देखिए हमारे प्लांट्स इतने प्यारे हैं, हम रोज इनको वाटर देते हैं और ये इतने अच्छे उग गए हैं। वैसे तो मेरे सारे प्लांट फेवरेट हैं, लेकिन ये जो मनी प्लांट है ये मेरा सबसे ज्यादा फेवरेट है। आज प्लांट्स बहुत खुश हैं, उनको बारिश की वजह से बहुत पानी मिल रहा है और हवा की वजह से वो इधर उधर झूम रहे हैं।